आप अनुराग भदौरिया जी, आपको हम पार्टी के सभी समाजवादी पार्टी गर्वित हैं और बड़ा गर्व है और घमंड है, गुरूर है। और हम आप माँ को करोड़ों कार्यकर्ताओं की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई देते हैं और धन्यवाद देते हैं। समाजवादी पार्टी परिवार की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपको इस गुरुतर दायित्व के निर्वाह में हमारी शुभकामनाएं निश्चय बल प्रदान करते हैं और आपको और आगे लाने के लिए सबके आशीर्वाद हम अध्यक्ष से भी कहेंगे कि आपको अधिकारियों पर दे जाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आप चैनल पर छाए हैं और समाजवादी पार्टी की तरफ से बहुत बहुत कार्यकर्ताओं से आपको